हेलो फ्रेंड्स, चलिए देखिए चिंकी मिंकी की चाय। और अगर 2 गेस्ट आए तो 1 कप पानी डालो। क्या वाओ! ऐसी और अगर एक चाय ही आपने गेस्ट भी आया तो बनाई है क्या एम्प्टी कप? जैसे ये बनाते हैं, या इनकी ओह! ये मम्मी तो ने मैं मम्मी से सिखाया पूछना है ही भूल इनको? गई। एक गेस्ट आया तो चलिए आधा कोई कप नहीं, पानी देखिए डालो। आप। ओह! ओके, करेक्ट। 2 लौंग, 1 बड़ी इलायची, 1 छोटी इलायची और 1 अदरक कूट के सब पानी में डाल दो। फिर क्या? चाय पत्ती डालो, दूध डालो और ये लो गरम-गरम चाय तैयार। मम्मी ने तो मुझे गैस ऑन करने से मना किया है, इसका पता नहीं। ओहो! मम्मी को पूछो शक्कर कौन डालेगा चाय में? चीनी नहीं बता। डायबिटिक। आई थिंक सो। मम्मी को फोन करो यार।